बच्चों के लिए ये खतरनाक नुस्खे का इस्तेमाल बिल्कुल भी मत कर लेना, वरना आपके बच्चों की सारी परेशानी खत्म हो जाएगी। आपको बस एक अदरक को इस तरह से कद्दूकस कर लेना है और फिर उसके रस को निचोड़ कर निकाल लेना है। फिर उसमें थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर और 1 चम्मच शहद डालकर मिक्स कर लो। इसको 1 साल से लेकर 15 साल तक के बच्चे 1/4 चम्मच ले सकते हैं और इसको बड़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में 2 बार इसका सेवन करने से आपके गले में दर्द, खांसी, जुकाम और खराश से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाएगा। तो इस वीडियो को सभी माता पिता के साथ शेयर करें और हमें फॉलो करना न भूलें।